डियर स्टूडेंट्स, टाइपिंग टेस्ट हमारा जारी है। इस वक्त बच्चियाँ हमें टेस्ट दे रही हैं। कुछ जो है वो बच्चियों से हम टेस्ट ले चुके हैं। अब जो है ये दूसरा बैच है जिनसे हम टेस्ट ले रहे हैं। ठीक है बेटा, आप रेडी हैं तो स्टार्ट कर दें। ठीक है जी, देखें हमें क्या स्कोर देती हैं बच्चियाँ। अब इससे ज़रा तार देते हैं और यस जी, शाबाश शाबाश बेटा। उधर भी जाएं, बाहर भी जाएं, ज़रा एक मिनट ना, 1 मिनट रुकें। इकरा बेटा आप साइड पे हो जाएं। अभी रुक जाइए जी, एक बच्ची है उधर, उसकी हमने वीडियो नहीं बनानी। चलें, किसकी है स्पीड? जोया की 45। यस, लिखवा दें 45। मिस्टेक्स, हाँ ठीक है ठीक है।